ये एम्पलीफायर जब हमारे पास आया तो ये शॉर्ट दिखा रहा था। शॉर्टिंग को जब मैंने दूर किया तो स्पीकर पे कोई भी आउटपुट नहीं आ रहा था, लेकिन लेवल उठ रहा था यहाँ से इसका दोस्तों। ठीक है, तो मैंने क्या किया कि एक रिले हमारे पास था, वो रिले को उसमें डाला। नया रिले था बिल्कुल, लेकिन फिर भी सेम कंडीशन ही फंसा रहा कि लेवल उठ रहा था लेकिन स्पीकर पे कोई भी आउटपुट नहीं आ रहा था दोस्तों। तो ऐसे में मैंने स्पीकर का एक वायर निकाला और ट्रांजिस्टर से जहाँ से आउटपुट होता है स्पीकर वहाँ पे लगा के रखा, और मोबाइल के पिन को, जहाँ मोबाइल में पिन लगाते उसको टच किया तो लेवल उठना शुरू हो गया। तो मैं समझ गया कि रिले जो मैंने लगाया वो ख़राब रिले है। और ट्रांजिस्टर वगैरह भी आप देख सकते हो, इसमें पांचों ट्रांजिस्टर खुला हुआ है, आप देख भी सकते हो। यहाँ पे रखा हुआ है मैंने ट्रांजिस्टर, ये देखिए इस जगह पे है। ठीक है, तो फिर से एक नया रिले मैंने निकाला और रिले को इसके अंदर फिर से डाल दिया, वो वाला निकाल के। तो ऐसा करने के साथ हमारा सेट ओके हो गया। देखिए प्लग को लगा, यहाँ पे टच करता हूँ पिन को तो लेवल भी उठना शुरू हो गया और